गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हो LG का 165 लीटर का फ्रिज, और इसका अपन जाली चेंज कर चुके हैं और ये ओल्ड वाला जाली है। तो इसमें अपन भी सारा काम कंप्लीट हो गया, फिल्टर भी चेंज हुआ है, सब काम कंप्लीट हो गया है। गैस डालना बाकी है, अभी वैक्यूम कर रहे हैं, अपन देख सकते हो। तो ऐसे जानकर मेरे ऐड को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए मेरे वीडियो को। ये अपना टूल्स बैग है और अपना कंप्लीट ही हो गया है, फाइनल अपना। ये गैस डल रहा है, आपको देख सकते हो 134। सो अभी इतना ही काफ़ी है आपके लिए। जय हिंद। देखिए